फ्रेंड्स, होमोनिस वो वर्ड्स होते हैं जिनकी साउंड तो एक जैसी निकलती है, बोलने में एक जैसे लगते हैं, उनके मतलब लेकिन अलग होते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए, दो वर्ड्स, ये माइनर है और ये माइनर है, बोलने में एक जैसे हैं, लेकिन इनके स्पेलिंग में यहाँ पे ओ है, यहाँ पे ई है। इस माइनर का मतलब होता है अंडर एज, जो किसी काम के लिए एज में छोटा माना जाए। तो जैसे एग्जांपल देखो, माइनर्स आर नॉट अलाउड टू ओपन अकाउंट्स इन द बैंक्स। जो माइनर्स होते हैं, जो एज में छोटे होते हैं, उनको बैंक में अकाउंट खोलना मना है। तो ये माइनर का मतलब होता है जो खानों में काम करता है। वन हु वर्क्स इन माइंस, ही इज अ माइनर वर्क्स इन कोल माइन। वो एक खानों में काम करने वाला है, वो कोयले की खान में काम करता है।